Hello guys, it is a new channel. Please subscribe and like. आज हम सीखेंगे ट्रक चलाना। तो ये राइट टर्न लिए हमको राइट टर्न थोड़ा आगे से लेना है एंड ये यू टर्न के टाइम हमको पूरा स्टेयरिंग काटना है एंड यू टर्न लेना है। फिर ये बढ़ते गया सबको काटते ये लाल परी को आगे छोड़ते अपन को राइट टर्न लेना है। एक शांति से राइट टर्न लिया, अभी हमको सब काट पीट के लेफ्ट टर्न लेना है। थोड़ा आगे जाके लेफ्ट टर्न ले, नहीं तो डिवाइडर पे ठोक दोगे। एंड अभी राइट टर्न लिए, ये आगे हमारा डेस्टिनेशन फिनिश लाइन।